हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, फिटफाट होंगे। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है कि आपको हमने डायमंड डॉग्स के बारे में बताना है कि डिफरेंस मेल एंड फीमेल के दरमियान। ये आप देख सकते हैं, ये मेरे हाथ में मेल है। ये देखें माशाल्लाह। ये डायमंड डॉग के ये जो आइज़ होती हैं, इनके पास ये रेड सा आपको कलर नज़र आ रहा है। ये जिसका ज़्यादा डार्क होगा, यानी कि जो ज़्यादा मोटा होगा वो मेल होगा, और जिसका थोड़ा बारीक होगा वो फ़ीमेल होगी। और ये माशाल्लाह आपने इसमें अडल्ट और पट्ठों में आप ये यहाँ से फ़र्क लगा सकते हैं। माशाल्लाह इसकी देखें आइज़ में ये जो रेड रिंग है, आइज़ के अंदर ब्लैक के ऊपर आपको रिंग नज़र आ रहा होगा रेड वाला, ये है इसका मतलब है कि ये अडल्ट हो चुका है। अभी ये ब्रीडिंग के लायक है, और इसने माशाल्लाह हमारे पास अभी 4 से 5 बार ब्रीड किया है, और 2 चिक्स इसने हमें हर क्लच में दिए हैं। ये माशाल्लाह हमारे पास बहुत अच्छा पेयर है ये वाला हमारा। हमने इस एक मेल के साथ 2 फीमेल्स लगाई हुई हैं, और इसमें एक और यहाँ से भी पता चल जाता है, नीचे से इसकी वेंट वाली जगह से भी पता चल जाता है। लेकिन जो है ना, मेन जो डिफरेंस है, जो मेन चीज़ है, वो यहाँ से पता चलती है। ओके व्यूअर्स, अब हम आपको यहाँ पे दिखाते हैं फ़ीमेल आपको दिखाते हैं। ये देखें, ये इसको कहते हैं फ़ीमेल। ये देखें, इसकी वो बहुत कम है, और इस फ़ीमेल ने माशाल्लाह हमारे पास बहुत अच्छी ब्रीड की है। ये देखें आप, इसका भी रिंग आया हुआ है, ये भी अडल्ट है, और इसकी ये रेड आंखों के पास जो होता है, इसका लाइट कलर है, और इसकी मार्क जो है लाइट मार्किंग हुई हुई है, ये फ़ीमेल है। तो ये माशाल्लाह हमारे पास देखें बहुत अच्छे साइज़ में है, ये बहुत ज़बरदस्त है हमारे पास। इनकी ब्रीडिंग बहुत अच्छी यहाँ पे पाकिस्तान में चल रही है हमारे पास। और ओके व्यूअर्स, अगर आपको मेरी वीडियो कैसी लगी आप ये मुझे कमेंट करके बताएं, और उसके बाद मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और दुआ में याद रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह।